السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. آج هم الدرس 18 پڑھ رہے ہیں، یعنی 19th lesson پڑھ رہے ہیں. المدیر، principal، المدیر، the principal، the director، the manager. كم طالبا جديدا في فصلك يا شيخ؟ كم طالبا جديدا؟ كتني نئے لڑکے. پچھلے لیسن میں آپ نے پڑھا کم استعمال ہوتا ہے ہاؤ مچ یا ہاؤ مینی کے بارے میں، ہاؤ مینی کس سینس میں، کتنے طالب علم، ہاؤ مینی اسٹوڈنٹس، ہاؤ مینی اسٹوڈنٹس. طالبا جدید، ہاؤ مینی نیو اسٹوڈنٹس. کم کی تمیز ہے طالب. میں نے اس دن بتایا آپ کو کہ کم کی تمیز جو ہے یہ واحد ہوگی اور منصوب ہوگی اور نکرہ ہوگی، یعنی اس میں نکرہ ہوگی اور منصوب یعنی زبر والی ہوگی اور واحد ہوگی سنگولر. لیکن جب آپ معنی اس کا بیان کریں گے تو آپ کو ٹارگٹ لینگویج کا خیال رکھنا ہوگا کہ وہاں یہ اس طرح کا سینٹینس کیسے بناتے ہیں، وہاں سنگولر میں اس کو استعمال کرنا یا پلورل میں. جیسے اگر ہم انگلش میں پوچھیں تو ہم پلورل میں استعمال کریں گے، ہاؤ مینی اسٹوڈنٹس، ہاؤ مینی اسٹوڈنٹس. اردو میں استعمال کریں گے تو آپ کہیں گے کتنے نئے بچے، کتنے نئے لڑکے فی فصل کا یا شیخ آپ کے کلاس روم میں شیخ، یعنی معنی میں تو آپ اس کو پلورل بنائیں گے، لیکن آپ عربک میں جب اس کو استعمال کریں گے گرامر کے لحاظ سے اس کو واحد استعمال کرنا پڑے گا. کم طالبا جدیدا فی فصل کا یا شیخ، شیخ آپ کی کلاس روم میں، آپ کی کلاس میں کتنے نئے طالب علم ہیں، طالب کتنے نئے طالب علم ہیں. المدرس ٹیچر جواب دے رہا ہے، فیہ یعنی فی فصلی میری کلاس میں، فیہ اس میں ہے، اشرتو طلابن جددن، دس نئے لڑکے، دس نئے لڑکے. آپ سمجھ رہے ہیں نا؟ جی دس نئے لڑکے اس میں ہے، کتنے نئے لڑکے، دس نئے لڑکے ہیں اس میں. فیہ اشرتو طلاب جدد، جدید یہاں صفت آیا ہے طالب کا تو سنگولر آ گیا ہے، اور یہاں جدید آ گیا ہے صفت کس کا، طلاب یعنی پلورل کا، تو اس کو خود بھی پلورل جو ہے بننا پڑا. فیہ اس میں ہے، اشرتو طلاب جدد، دس نئے لڑکے. یہ فیہ میں جو ضمیر ہے اس کو استعمال کرنا سیکھیں. ہم نے اس بک والے لکھنے والے نے، یعنی آتھر نے اس کو فیہ ہی کی ضمیر میں لکھا، یعنی واحد میں لکھا، سنگولر میں لکھا اور مذکر لکھا، اس لیے کیونکہ ہم جس چیز کی ذکر کر رہے ہیں اوپر فی فصل سنگولر ہے اور مذکر ہے، تو اسی کے اعتبار سے آپ ضمیر بھی لگائیں گے. ٹھیک ہے. المدیر پرنسپل پھر سے پوچھ رہے ہیں، من اینا ہم، یعنی طلاب پلورل ہے نا تو ہم آ گیا، وہ کہاں سے ہیں، یعنی وہ طالب علم، وہ بچے، وہ لڑکے، وہ اسٹوڈنٹس، من اینا ہم، وہ کہاں سے ہیں، من اینا ہم، وہ کہاں سے ہیں. اکلہم من بلد واحد،
कुल्लुहुम यानी एवरी वन ऑफ देम, कुल्लुहुम का ट्रांसलेशन क्या होगा, एवरी वन ऑफ देम यानी उनमें से हर एक, क्या उनमें से हर एक एक ही कंट्री, मिन बलदिन वाहिदिन, एक ही कंट्री से है, मतलब ये कि हम इंग्लिश में कहेंगे और ऑल ऑफ देम फ्रॉम सेम कंट्री और ऑल ऑफ देम फ्रॉम वन कंट्री, क्या उनमें से सारे के सारे जो है एक ही मुल्क से हैं, अकुल्लु मिन बलदिन वाहिद अलमुदरिस, ला नो नो नो, हम वो है मिन बिलादिन मुख्तलिफा फ्रॉम डिफरेंट स्टेट्स, फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज, सॉरी फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज, ला नहीं, हम मिन बिलादिन मुख्तलिफा, दे आर फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज। ख्याल रखिए जरा, तुल्लाब भी प्लूरल है और बिलाद भी प्लूरल है, लेकिन जब तुल्लाब की सिफत लाई तो उसने जदीदुन की सिफत जुदुदुन लाई, लेकिन जब बिलाद की सिफत लानी पड़ी तो उसने मुख्तलिफुन, मुख्तलिफुन की जमा आती है मुख्तलिफून, लेकिन इसने जमा नहीं लाई, इसने मोनस बनाकर लाई है, क्योंकि बिलाद जो है ये जमा गैर आकिल है और जमा गैर आकिल इज इक्वल टू वाहिद मोनस, वाहिद मोनस, यानी एक मोनस के बराबर है, ये होता है ये ग्रामर के हवाले से, तो हमें इसकी सिफत लानी पड़ेगी तो हम एक मोनस की सिफत लाएंगे। जैसे अगर आप कहते हैं फॉर एग्जांपल आप कहते हैं गुरफतुन मुख्तलिफतुन, डिफरेंट कमरा, गुरफतुन मुख्तलिफतुन मोनस तो मुख्तलिफतुन, इस तरह बिलादुन मुख्तलिफतुन, डिफरेंट कंट्रीज, माने में तो प्लूरल लिखेंगे आप डिफरेंट कंट्रीज, ला हुम मिन बिलादिन मुख्तलिफा, ला हुम मिन बिलादिन मुख्तलिफा, नो दे बिलोंग टू डिफरेंट कंट्रीज, या नो दे आर फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज, या दे कम फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज। फिर है मिन हुम, उनमें से है, मिन हुम उनमें से है, उनमें से तुलाब में से, उन बच्चों में से है, सलासतु तुल्लाबिन, तीन बच्चे, तीन स्टूडेंट, थ्री ऑफ देम, हम इंग्लिश में कहेंगे थ्री ऑफ देम आर फ्रॉम मिनल फिलिपीन, फ्रॉम फिलिपींस, फ्रॉम फिलिपींस, थ्री ऑफ देम आर फ्रॉम फिलिपींस, वा अरबातु तुल्लाबिन एंड फोर स्टूडेंट्स आर फ्रॉम मिनल यापान, फ्रॉम जापान, from Japan, and four students are from Japan. Wa talibani min as-Sin. Wa talibani, and two students. And talibani min as-Sin are from China. Wa two students are from China. Wa talibun wahidun min Malaysia, and only one student from Malaysia. इन कंट्रीज के नाम जरा याद रखिये, अरबी में आप इनको किस तलफ्फुज़ से बोलते हैं, मलेशिया, शाबाश। तो यहाँ आगे बढ़ने से पहले हमें एक ग्रामर के एक इम्पोर्टेंट पॉइंट की तरफ इशारा करेंगे, जरा आप इसको देखिए। इसने आपको इस लेसन में आप क्या पढ़ रहे हैं, इस लेसन में आप 3 से लेकर 10 तक की गिनती भी पढ़ रहे हैं, एंड दैट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड हियर। 3 से लेकर 10 तक की गिनती जो है उसको आप समझ रहे हैं। आपने पिछले लेसन में 1 और 2 पढ़ा, मैंने आपको उस वक्त बता दिया कि 1 और 2 जो है यानी डिजिट 1 एंड डिजिट 2, ये जब अरबिक में इस्तेमाल होते हैं तो ये बतौरी सिफत आते हैं अपने इस मादूद के, अपने मादूद के आदद कहते हैं, आदद मीन्स डिजिट। फॉर एग्जाम्पल यहाँ सलासतु है, ये आदद है, लेकिन जिस चीज को ये सलासतु गिन रहा है यानी तुल्लाब, यहाँ तुल्लाब है, ये तुल्लाब जो है इसको मादूद यानी वो चीज जो गिनी जा रही हो, जो गिनी जा रही, जिसको गिना जा रहा हो,
आदद और मादूद, क्या है ये आदद और मादूद? मादूद, वेरी गुड। आदद और मादूद, मीम ऐन दाल वाव दाल, आदद और मादूद। आदद मीन्स डिजिट, मादूद मीन्स वो चीज, वो नाउन जिसको आप गिन रहे हैं, जिसको आप गिन रहे हैं, ठीक है ना? इज एवरीबॉडी लिसनिंग? यस सर, यस सर, यस सर। चलिए ठीक है, सम अप द candidates are very too much silent. चलिए, मिनहुम सलासतु तुल्लाब, मिनहुम सलासतु तुल्लाब। तो मैं बता रहा था कि एक और दो के बारे में मैंने आपको बोला कि वो बतौर सिफत इस्तेमाल होते हैं। ये देखिए, बलद, बलदिन, वाहिदिन। मिन की वजह से बलद जेर वाला हो गया, तो वाहिद भी जेर वाला हो गया। मिन बलदिन वाहिदिन, ये पॉइंट याद रखिए। आप पेन उठा कर देखिए और सभी लोग जो है इसको ऑन कीजिए माइक को, ताकि आवाज आ जाए मुझे भी। इसको क्या नाम है, इसको जरा लिखिए आप, दो तीन पॉइंट जरा आपको लिखने पड़ेंगे। अगर आपके पास कलम और कॉपी है तो आप जल्दी जल्दी इसको लाइए और इसको नोट कीजिए। कुल्लुहुम मिन बलदिन वाहिदिन इज और ऑल ऑफ देम फ्रॉम वन वन कंट्री, ये तो माने हो गया, लेकिन ग्रामर देखिए, बलदिन वाहिदिन एक कंट्री, बलदिन वाहिदिन एक मुल्क, वन कंट्री, वन कंट्री, बलदिन वाहिदिन वन कंट्री, वन कंट्री, शाबाश, बलदिन वाहिदिन मन वन कंट्री। लेकिन ग्रामर क्या है, यह देखिए, बलद एक बलद मादूद है जिसको गिना जा रहा है, लेकिन यहाँ जब इस्तेमाल हो गया इसका आदद, तो आदद इसका लाया गया बतौरी सिफत के, क्योंकि वन और टू बतौरी सिफत ही इस्तेमाल होते हैं। सिफत जब आती है अरबी में, उसके बारे में आपने पहले दिन से कायदा पढ़ा है कि वो अपने मौसूफ के बाद आती है, वो अपने मौसूफ के बाद आती है, इसलिए यहाँ पहले मौसूफ लिखा गया बलद, फिर ये सिफत लाई गई वाहिदिन, बलदिन वाहिदिन। और सिफत अपने मौसूफ को चार चीजों में फॉलो करती है, नंबर एक वाहिद जमा में, नंबर दो मुदक्कर मोनस में, नंबर तीन मारिफा नकरा में, और नंबर चार हरकत एराब में, एराब में। अगर वो जबर वाला है तो ये भी जबर वाला, अगर वो देर वाला यानी मंसूब है तो ये मकसूर है, तो ये भी मकसूर होगा, अगर वो मरफू है पेश वाला है तो ये भी पेश वाला होगा। ये क्लियर हो गया जी? ये क्लियर हो गया सर? ये क्लियर हो गया जी? जी जी, चलिए तो अब हम दूसरे पे आएंगे, यानी एक वाहिद तो आ गया, अब इस्नान पे आएंगे, यानी टू पे आएंगे। ये टू जो है, यानी हमें कहना हो दो चीजें, दो चीजें, दो कमरे, दो लड़कियां, ये टू जो है ये अक्सर जो है उमट किया जाता है या हजफ किया जाता है, इसको नोट कीजिए, इसको नहीं लिखा जाता है, सिर्फ तो उस वक्त लिखा जाता है जब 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 इम्फेस हमें जो है किसी चीज पे जरा जरा जो है कोई चीज ताकीद बतानी पड़ रही पड़ेगी, तो उस वक्त हम उसको इस्तेमाल करते हैं, अदरवाइज हम उसको एमिट करते हैं। जैसे यहाँ जहाँ पे इस वक्त कर्सर है, यहाँ लिखा है तालिबान, इसने इस नाम नहीं लिखा है, इसके बाद व तालिबान एंड दो स्टूडेंट्स, व तालिबान और दो स्टूडेंट्स, व तालिबान एंड दो स्टूडेंट्स, मिनसीन फ्रॉम चाइना। सो इसने लिखना था असल में व तालिबान इस नानी, व तालिबान इस नानी दो स्टूडेंट्स, तालिबान मीन स्टूडेंट्स, इस नानी मीन दो, लेकिन तालिबान में भी दो का जो है मफहूम मौजूद है, तो इसलिए हमें इसको नहीं लिखना पड़ा, इसलिए इस नान जो है ओमिट करते हैं, आम हालत में इसको ओमिट करते हैं, आम हालत में इसको हजफ करते हैं। Taliban mean a scene and two students from China. Two students from China. Two students from China. Taliban mean a scene and two students from China.
क्लियर हो गया ये? जी सर। हो गया वन और टू। अब तीसरे पे आइए भाई, ऊपर जाते हैं। मिनहुम सलासतुल्लाब, फिर से याद, मैं वापस आ रहा हूं, एक और दो के बारे में याद रखिए कि ये दोनों डिजिट जो हैं ये बतौरी सिफत इस्तेमाल होते हैं, बतौरी सिफत इस्तेमाल होते हैं, बतौरी सिफत इस्तेमाल होते हैं। वन एंड टू, द डिजिट वन एंड टू आर यूज्ड एज एडजेक्टिव्स, आर यूज्ड एज एडजेक्टिव्स एंड दे फॉलो द नाउन्स। ये बात क्लियर हो गई? हेलो, वन एंड टू फर्स्ट एंड सेकंड, लेट सेकंड डिजिट वन एंड टू, वन एंड टू। चलिए फिर से यहां मैं वापस आ रहा हूं इसी की तरफ, वन एंड टू की तरफ, मौसूफ सिफत की तरफ। इंग्लिश में आप एडजेक्टिव पहले लिखते हैं फिर नाउन लिखते हैं, यानी एडजेक्टिव इज फॉलोड बाय नाउन। लेकिन अरबिक में आप पहले नाउन लिखेंगे फिर एडजेक्टिव लिखेंगे, यानी एडजेक्टिव विल बी फॉलोड, सॉरी एडजेक्टिव फॉलोज नाउन विल बी फॉलोड बाय एडजेक्टिव, उल्टा है। यानी इंग्लिश में होगा नाउन प्लस एडजेक्टिव, सॉरी एडजेक्टिव प्लस नाउन, अरबिक में होगा नाउन प्लस एडजेक्टिव। ओके ओके, उल्टा होगा। तो हो गई दो, हो गया ये एक चीज। दूसरी चीज जो इंपॉर्टेंट है, जो आज के लेसन में असल में आपको सीखनी है, वो क्या है? द डिजिट थ्री टू टेन, द डिजिट थ्री टू टेन, द नंबर्स थ्री टू टेन। ये तीन और टेन तक जो नंबर्स हैं, तीन चार पांच छह सात आठ नौ, हम इसको कैसे इस्तेमाल करते हैं इस लेसन में और लेसन नंबर 20 में आप ये चीज सीखेंगे। ये दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। देखिए भाई, तीन से लेकर दस तक पहला पॉइंट लिखिए, अगर आपके पास पेन और कॉपी है। वो है कि देखिए यहां क्या गिन रहे हैं हम, सलासतुत्तुल्लाबिन, हम क्या गिन रहे हैं? लड़के, तुल्लाब। ये तुल्लाब जो है ये मुजक्कर है कि मोनस है? मुजक्कर। ये मुजक्कर, क्योंकि ये तालिब की जमा है, तालिबुन मीन्स एक, एक मेल स्टूडेंट, इसकी जमा आती है तुल्लाब, एक, ये बहुत सारे मेल स्टूडेंट्स। अगर आप मेल्स को गिन रहे हैं, अगर आप मुजक्कर को गिन रहे हैं, बोलो जरा क्या, अगर आप मुजक्कर को गिन रहे हैं है। तो तीन से लेकर दस तक जो आदद है वो मोनस होगा। लिखो पहला पॉइंट, अगर आप मुजक्कर को गिन रहे हैं तो तीन से लेकर दस तक जो आदद आएगा वो मोनस आएगा। तो तीन से लेकर दस तक जो आदद है वो क्या आएगा? मोनस। वो मोनस आएगा। मोनस माने हो गया कि इसके साथ ये गोल था लास्ट में जो है सलासतु, तो ये गोल था जो है ना आखिर में, ये लिखनी पड़ेगी, ये लिखनी पड़ेगी, सलासतु तुल्लाबिन, अरबातु तुल्लाबिन। अरबातु तुल्लाबिन, सलासतु तुल्लाबिन। शराश, शाबाश, हो गया जी? एक मिनट, हाँ लिखें आप आराम से, लिखें आराम से, लिखें, ये दो तीन बातें लिखनी पड़ेंगी आपको, लिहाजा आप आराम से लिखें। सिंपल लिखेंगे आप, अगर आप मुजक्कर को गिन रहे हैं तो तीन से लेकर दस तक जो आदद होगा वो आप मोनस में लिखेंगे। मोनस मतलब हो गया कि आप उसको गोलता के साथ, गोलता डालेंगे, हाँ गोलता के साथ। सलासतु, अरबातु, खमसतु, सित्ततु, सबअतु, समानियतु, तिसअतु,
अशरतु, जैसे ऊपर आ गया फी ही अशरतु तुल्लाबिन। तो ये एक पॉइंट था भाई, ये एक पॉइंट था। दूसरा पॉइंट, ये तीन से लेकर दस तक जो आदद है, तीन से लेकर दस तक जो आदद है, ये बतौरी मुजाफ इस्तेमाल होगा, बतौरी मुजाफ इस्तेमाल होगा। बतौरी मुजाफ इस्तेमाल होगा, तीन से लेकर दस तक जो आदद है ये बतौरी मुजाफ इस्तेमाल होगा। अपने मादूद के साथ बतौरी मुजाफ इस्तेमाल होगा, मादूद के साथ। हाँ, ये और मैं बता दूंगा अभी। और मादूद जो है तो चीज गिनी जाती है, यानी मादूद, और मादूद जो है वो मुजाफुन इलैह होगा। क्या होगा? मुजाफुन इलैह होगा और जेर वाला होगा, यानी वो पता ही है आपको, जब कोई चीज कोई इसम मुजाफुन इलैह होता है तो वो जेर वाला होता है, मकसूर होता है। शाबाश। लिखा आपने जी, तीन से लेकर दस तक जो आदत है वो बतौरी मुजाफ इस्तेमाल होगा, और इसका मादूद जो आएगा वो मुजाफ इलैह होगा और मकसूर होगा, और मकसूर होगा। लिखा आपने, शाबाश। अब एक और पॉइंट लिखिए भाई, क्योंकि एक और दो में आपने देखा कि अगर वो मतलब बरतुन जो है एक है तो वाहिदुन भी एक ही लिखा जाएगा ना, तालिबानी दो तो इस्नानी भी दो लिखा। लेकिन अब यहाँ मसला है कि ये तुल्लाब जो है यानी सलासतुन से लेकर दस तक की गिनती जो है, इसकी तमीज, इसको मादूद को दूसरा नाम बोलते हैं ग्रामर में तमीज, इसकी तमीज जो होगी ते मीम ये जे तमीज, इसकी तमीज जो है ये प्लूरल में लिखी हो जाएगी, यानी एक तो प्लूरल होगी, दूसरा मकसूर होगी, तीसरा अल्फलाम के बगैर यानी नकिरा होगी। नंबर एक अभी आपने लिखा मकसूर होगी क्योंकि ये मुजाफिल है, मकसूर होगी। नंबर दो जमा होगी। नंबर तीन नकिरा होगी। इल्फ़लाम के बगैर होगी। शाबाश जी। लिखा आपने जी। अब एक आखिरी पॉइंट। हाँ हाँ बोलिए। इसमें क्या पॉइंट्स बताए आपने चौथे में? एक तो नकिरा होगी, दूसरा एक नकिरा होगी यानी ये मादूद जो है, मादूद जो होगा यानी तीन से लेकर दस तक की तमीज जो है ये मकसूर होगी यानी एराब के हवाले से जेर वाली होगी क्योंकि ये मुजाफिले है। नंबर दो ये जमा होगी, ये जमा में लिखी जाएगी, जैसे इंग्लिश में आप लिखते हैं थ्री स्टूडेंट्स फोर स्टूडेंट्स, इस तरह लिखेंगे यहाँ भी सलासतुल्लाबिन। नंबर थ्री ये नकिरा होगी यानी इल्फ़लाम के साथ नहीं, क्योंकि मुजाफ इलैह के साथ इल्फ़लाम भी होता है ना, हम कहते हैं ना बाबुल बैती अल बैती, बाबो अल बैती घर का दरवाजा, इसी तरह यहाँ इल्फ़लाम नहीं आएगा। सलासतुल्लाबिन तीन स्टूडेंट्स थ्री स्टूडेंट्स, ये क्लियर हो गया। चलिए अब लिखिए, अब लिखिए ये लास्ट पॉइंट कि ये आदत जो होगा तीन से लेकर दस तक, आदत
ये तीन से लेकर दस तक अदद जो होगा इसके ऊपर जबर भी आ सकती है, जेर भी आ सकती है, पेश, यानी एराब के हवाले से इसके ऊपर तीनों हरकतें आ सकती हैं। यानी आप लिखिए, ये तो पेश वाला भी हो सकता है, जबर वाला भी हो सकता है और जेर वाला भी हो सकता है, हो सकता है। किसी जगह आप देखेंगे सलासतो तुल्लाबिन, किसी जगह आप देखेंगे सलासत तुल्लाबिन, किसी जगह आप देखेंगे सलासती तुल्लाबिन। तीन वक्त आ चुके हैं। हाँ बिल्कुल। हो गया सर, इसकी मिसाल पेश करना कि जबर वाला कहां पर आएगा और जेर वाला। हाँ, मिसाल तो मैं देता हूं, फॉर एग्जांपल अगर मैं लिखूंगा कि खराजा निकले सलासतु तुल्लाबिन, तीन स्टूडेंट्स चले गए, खराजा फेल सलासतु, तो फाइल बनेगा तो फाइल पेश वाला होता है, इसलिए आएगा सलासतु तुल्लाबिन। आप एक लिखा आपने जी सर, दूसरी मिसाल लिखी नहनो लिखा आपने कि नहनो नईशु नून ऐन या और शीन, नईशु नून ऐन ये शीन, नईशु आशा ये इशु मीन्स रहना, नहनु नईशु हम रहते हैं, फी अरबाते फी अरबाते बुयूतिन, फी अरबाते बुयूतिन, हम चार घरों में रहते हैं। जी जी जी। फी की वजह से आ गया अरबाते। जी जी। तीसरी मिसाल लिखिए, शाबाश, तीसरी मिसाल लिखिए रायतो मैंने देखा रायतो अरबाअ रिजालिन, चार आदमियों को, रायतो अरबाअ रिजालिन। वालेकुम अस्सलाम, मेरा ठीक है। रायतो अरबाअ रिजालिन, मैंने चार आदमियों को देखा। अरबाता रायतो फेल प्लस फाइल, अरबाता हो गया मफूल बिही जबर वाला होता है, तो वो जबर वाला ही आ गया। रायतो अरबाता रिजालिन, रिजालिन रजुलुन की जमा रिजालिन, रायतो ये मफूल भी आ गया ना, इसलिए जबर आ गया। भी बिल्कुल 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 मफूल भी आ गया, तो इसलिए जबर वाला आ गया। बहुत अच्छा, बहुत जबर।
सर ये हुरूफी जर की वजह से जेर बनता है कि इसके बगैर भी जेर आ सकता है? ये आपने बहुत पुराना सवाल मुझे पूछा। मैंने शायद तीसरे लेसन में आपको बता दिया था कि अरबिक में जब कोई इस्म के नीचे जेर आती है, क्योंकि फेल के नीचे जेर नहीं आती है, इसको नोट कीजिए, इम्पोर्टेंट पॉइंट लिखिए, हाँ नुक्तातुन हम मुहिम्मा, नुक्तातुन मुहिम्मा लिखिया। वो क्या है कि अरबिक में फेल के नीचे जेर नहीं आती है, जेर सिर्फ इस्म के नीचे आती है। जेर किसके नीचे आती है? सिर्फ इस्म के नीचे, इस्म के नीचे आती है। और इस्म के नीचे सिर्फ दो सूरतों में जेर आती है, इस्म के नीचे सिर्फ दो सूरतों में जेर आती है। नंबर एक, अगर इस्म से पहले हर्फी जर आ जाए, अगर इस्म से पहले क्या आ जाए, हर्फी हर्फी जर आ जाए। नंबर दो, अगर इस्म बतौर मुजाफुन इलैही इस्तेमाल हो जाए, अगर इस्म बतौर मुजाफुन इलैही इस्तेमाल हो जाए, अगर इस्म बतौर मुजाफुन इलैही, मुजाफ इलैही चूंकि जेर वाला होता है तो उसके नीचे, तब तो उसके नीचे जेर है। बस सिर्फ ये दो सूरतें हैं जब इस्म के नीचे जेर आती है। इसके अलावा आप देखेंगे कभी, मिसाल यहाँ तालिबानी के नीचे जेर है, ये जेर क्यों आ गई, या किसी और जगह मिसाल के तौर पे आप देखेंगे अम सी एक वर्ड है, उसके नीचे वो आप आगे सीखेंगे वहां क्यों जेर आती है, मबनी क्या है, मोरब क्या है, ये सारी चीजें आप वहां सीखेंगे। तो बहरहाल आपने यहाँ जो नुक्ता, जो इम्पोर्टेंट नुक्ता पढ़ा, वो आपने सीखा, ये मतलब समझा कि तीन से लेकर दस तक अगर आपको गिनती करनी हो, अगर आप मुजक्कर गिन रहे हैं तो आदत को मोनस लिखेंगे, ठीक है भाई, आदत को मोनस लिखेंगे। मोनस लिखने का मतलब यह कि गोलता के साथ लिखेंगे, सलासतो अरबातो खमसतो वगैरह वगैरह। और मादूद जो है उसको बतौर मुजाफुन इला इस्तेमाल करना पड़ेगा, और जेर वाला होगा, जमा होगा, नकिरा होगा। क्लियर बात हो गई? शबाश। इसकी एक और मिसाल हम ये भी ले सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ कहेंगे सलासतुल्लाब मीन्स थ्री मेल स्टूडेंट्स, अगर मुझे कहना हो थ्री फीमेल स्टूडेंट्स, तो फीमेल चूंकि फीमेल स्टूडेंट्स को अरबी में कहते हैं तालिबतुन, जमा आएगी तालिबातुन, तालिबातुन। जब मुझे कहना है थ्री फीमेल स्टूडेंट, तो मैं थ्री को मुजक्कर लिखूंगा, यानी मैं इसे गोलता हटा दूंगा, मैं लिखूंगा सलासु सलासु तालिबातिन, सलासु तालिबातिन। ये नुक्ता आप वहां लेसन नंबर 20 में सीख रहे हैं, इसलिए मैं इस पे ज्यादा टाइम सर्फ नहीं करूंगा, हम थोड़ा आगे जाएंगे। सर फिर तो अपोजिट हो जाता है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अपोजिट होगा, अपोजिट होगा, अपोजिट होगा। अगर आप मुजक्कर गिन रहे हैं तो आपको आदत लिखना है मोनस, अगर आप मोनस गिन रहे हैं तो आपको आदत लिखना पड़ेगा मुजक्कर, तो आपको आदत क्या लिखना पड़ेगा? मुजक्कर, मुजक्कर। शाबाश। अल मुदीर अफी फसली का तुल्लाबुन मिन अमरीका, अफी फसली का तुल्लाबुन मिन अमरीका, क्या आपके क्लासरूम में तुल्लाबुन स्टूडेंट्स हैं मीन अमेरिका, अमेरिका से? आर देयर एनी स्टूडेंट्स फ्रॉम अमेरिका इन योर क्लास, क्या आपकी क्लासरूम में कोई स्टूडेंट अमेरिका से है, यानी कुछ स्टूडेंट्स अमेरिका से? नाम हाँ हाँ, फी है उसमें है, यानी फी फसली, फी है सब अतो तुल्लाबिन, सब अतो तुल्लाब, तुल्लाब मुजक्कर तो सब अतो मोनस आ गया, सब अतो मोनस आ गया। और ये देखो, ये देखो जेर वाला आ गया, अल्फलाम के बगैर आ गया, जमा आ गया, फी है सब अतो तुल्लाबिन मिन अमरीका, अमरीका से सात स्टूडेंट्स हैं, अमरीका से सात स्टूडेंट्स हैं। अल मुदीर अहम जुदुद, क्या वो नए हैं मुदरिस? ला नहीं नहीं, हम कुदामा, वो पुराने हैं, वो पुराने हैं, वो पुराने हैं, वो पुराने हैं, चूंकि हमारे लेक्चर का टाइम, पहले लेक्चर का टाइम खत्म हो गया, बस कुछ सेकंड्स बचे हैं, तो मैं यहाँ पे ये पहला लेक्चर रोक रहा हूँ, आप कहीं मत जाइए, एक मिनट के अंदर अंदर हम दूसरी मीटिंग शुरू करेंगे इंशाअल्लाह ताला।
अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।